मैं अल्लाह के हुजूर दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला मैदान करबला की हवाओं का सदका, अल्लाह ताला हुसैन इब्न अली के खून का सदका हमारी ज़िंदगी पर्दा पोशी वाली करे और मौत ईमान वाली करे, और अल्लाह ताला हमें हर फितने से महफूज रखे और हमारी औलादों को भी हुजूर की औलाद का वफादार रखे। आखिर दावा।